हेलो, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं हूँ आपका पसंदीदा दोस्त सम्राट हल्दर। हम लेके आ गया उसी बोट का रिव्यू लेके दूसरा भाग। मैंने बोला था कि इसके बारे में पूरी डिटेल में दिखाऊंगा, देने की कोशिश कर रहा हूँ दोस्तों। ये देखो सब कुछ किया हुआ है। अभी इसको साउंड टेस्टिंग हम करेंगे, देखते हैं कैसा है। इसकी साउंड टेस्टिंग बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली दोस्तों। तो शुरू की जाए। ओके, ये देखो बहुत ही जबरदस्त। इसकी बीट क्वालिटी एकदम डॉल्बी की ऐसे ही है। जबरदस्त क्वालिटी। ओके बाय, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।